तो हेलो पेरेंट्स, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं लेकर आया हूँ कोमल नाम की रिंगटोन, बहुत ही दासू म्यूजिक के साथ। अगर आपका नाम कोमल है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, या फिर आपका नाम कुछ और है तो भी आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ आपके नाम की रिंगटोन। अगर आप भी अपने नाम की रिंगटोन फ्री बनाना चाहते हो तो आप मेरे इस वीडियो के नीचे कमेंट भी अपने नाम के साथ है वो कर सकते हो। तो अगर आप मेरे वीडियो नीचे कमेंट करो तो मैं आपके नाम की रिंगटोन है वो फ्री बना दूंगा और सिखा भी दूंगा। तो चलिए दोस्तों, ओपन है वो करता हूँ। सॉरी, क्या क्या डाउनलोड करना पड़ेगा आपको एप्लीकेशन को अपने रिंगटोन बनाने के लिए। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर गूगल प्ले स्टोर को ओपन है वो कर लेना है। गूगल प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद वहाँ पर आपको लिख देना है काइन मास्टर। काइन मास्टर लिखने के बाद ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड है वो कर लेना है। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड है वो कर चुका हूँ। चलो मैं इसको ओपन है वो करता हूँ। आप भी अपने फ़ोन के अंदर काइन मास्टर ऐप को ओपन है वो कर लेना, और इस एप्लीकेशन की मदद से हम रिंगटोन है वो फ्री बना पाएंगे। तो मैंने काइन मास्टर ऐप को ओपन वो कर लिया है। आप भी इसको ओपन वो कर लेना। ओपन करने के बाद आपके सामने अभी ये सेंटर पेज आ जाएगा। सबसे पहले आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है, फिर 16 नंबर 9 पर क्लिक वो कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना है और ये बैकग्राउंड वो ले लेना है। कोई सा भी आप अपने हिसाब से बैकग्राउंड वो चूज कर लेना। चलो मैंने ये बैकग्राउंड वो चूज वो कर लिया। इस बैकग्राउंड की सीमा आपको 28 सेकंड की रख देनी है। चलो मैंने इसकी सीमा 28 सेकंड की कर दी है। अभी आपको ऑडियो पर जाना है। ऑडियो पर जाने के बाद एक म्यूजिक लेना है। कोई सी आप अपने हिसाब से जो आपके फ़ोन के अंदर होगा वो म्यूजिक यहाँ पर आ जाएंगे। चलो मैं यहाँ से कोई सा भी बैकग्राउंड म्यूजिक ले। चलो मैंने ये बैकग्राउंड म्यूजिक लिया दोस्तों। इसकी आवाज़ मैं थोड़ी धीमी रख देता हूँ। अभी आपको एक क्लिप लेनी है। क्लिप कैसे बनानी है? क्लिप बनाने के लिए पिछले वीडियो में बताया गया कि क्लिप को डाउनलोड वो कैसे करना है उस एप्लीकेशन की मदद से। चलो कोमल आपको कोई याद कर रहा। चलो मैंने ये क्लिप ले लिया। इस क्लिप की सीमा मैं 2 रख देता हूँ, पीछे वो 2 कर दिया। अभी इस क्लिप को थोड़ा आपको आगे खिसका लेना है। आगे खिसकाने के बाद आपको 3 डॉट दिख रहे हैं, उस पर क्लिक कर देना है और वापस इसकी डुप्लीकेट फाइलें बनाना। डुप्लीकेट फाइलें बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्लिप पर क्लिक करना है, फिर 3 डॉट दिख रहे हैं उस पर, फिर डुप्लीकेट वापस इसको कर देना है। इस तरह आपको डुप्लीकेट फाइलें बना लेना है। जो दोस्तों ये मैं रिंगटोन बना रहा हूँ, इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से जाकर इसको MP3 में आप भी डाउनलोड भी कर सकते हो। चलो अभी मैं सुनाता हूँ रिंगटोन किस तरह की बनी है। कोमल आपको कोई याद कर रहा है, प्लीज आप अपना फोन उठाओ। तो इस तरह के दोस्तों ये रिंगटोन बन चुके। फिर इस एरो वाले बटन पर क्लिक करके फिर प्रोजेक्ट पर वापस क्लिक करके फिर शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको 360p पे इसको आपको अपने फ़ोन के अंदर एक्सपोर्ट वो कर लेना है। एक्सपोर्ट करने के बाद दोस्तों इसकी MP3 फाइल आपको अलग निकाल लेनी है। लेकिन अगर आप सीधे MP3 फाइल में सेट करना चाहते हो तो मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दी गई लिंक है, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड भी आप अपने फ़ोन के अंदर कर सकते हो। तो अभी आप भी अपने नाम के रिंगटोन फ्री बनाना चाहते हैं तो आप भी अपने नाम के साथ मेरे वीडियो नीचे कमेंट भी कर सकते हो। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।